नहीं नहीं ले झाड़ू ले उधर रख दूंगा तो ये हो जाएंगे इसमें थोड़ा सा छोटे पतीले में सूखा बाजरे ना। हाँ वो आएगा आगे गया। हाँ मोटा दाना भरपूर दिया मैंने उसको, मतलब पतीले से नहीं हिलने दिया उसने मुझे। जाल भी खोल के ट्राई कर ली मैंने जाके छप्पर में, नहीं भाई खड़ा हुआ है नीचे और दाना फैला हुआ है। बोल रहा हूँ जल्द से जल्द पकड़ूं, दाना पड़ा है नीचे, दोनों दफा दाना दिखाया नहीं। ये था वैनशोट चांदना महदूम। हाँ हाँ ये नजर आया मुझे। लालमान घुसा हुआ था, उसको नजर ही नहीं पड़ी।
चमचे थे उनके यहाँ, चमचे आ गए, पतीला रह गया। तो मैं कल आज बोलूँगा रात को आए।